इस पक्षी का दिमाग एकदम नेक्स्ट लेवल का है, इतना तेज जो कि आप सोच भी नहीं सकते। दरअसल इस पक्षी का नाम पेंडुलिन टिट्स है, जो कि अपनी खतरनाक और यूनिक घोंसला बनाने की वजह से जानी जाती है। ये पक्षी इतना खतरनाक और यूनिक घोंसला बनाती है जो कि आप देखकर शॉक हो जाएंगे। तो देखो, ये पक्षी अपना घोंसला बनाने के लिए किसी पेड़ की टहनी के सबसे लास्ट सिरे पर बनाती है, जिसके कारण कोई भालू या बंदर जैसे जीव वहाँ तक पहुँच ना पाए। और अगर कोई सांप या गिरगिट जैसे जीव वहाँ तक पहुँच भी जाए तो ये पक्षी कुछ इस तरह से दो रास्ते बनाती है, जिसमें से एक रास्ते में कुछ नहीं होता और दूसरे रास्ते में वो अपने अंडे देती है, जिससे वो पक्षी उस रास्ते को हमेशा ढक कर रखती है। तो क्या आप इस पक्षी के बारे में जानते थे?